हेलो गाइस, वेलकम टू राजस्थान जीके एंड न्यूज। आरएसएम एसएसबी की भर्ती सूचना सहायक में स्कोर बोर्ड को लेकर अध्यक्ष साहब आलोक राज जी से मुलाकात की गई है। मनोज मीणा के द्वारा अपडेट जारी किया गया है। सारी जानकारी हम प्रूफ के साथ देते हैं, प्रूफ के साथ ही आप लोगों को बताएंगे, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आगे आने वाले सभी नए अपडेट्स भी आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलते रहें। हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, राजस्थान जीके एंड न्यूज़ के नाम से। डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा। वहाँ पर भी सभी छोटे बड़े अपडेट्स आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। हर छोटे अपडेट को यूट्यूब पर वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाना मुश्किल होता है, तो टेलीग्राम चैनल पर सभी अपडेट्स आप लोगों को डेली हम देते हैं। तो आप लोग एक बार टेलीग्राम चैनल पर जाकर के ज़रूर देखें, और अगर आप लोगों को ठीक लगे तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि सभी अपडेट्स आप लोगों को रेगुलर मिलते रहें। सूचना सहायक के स्कोर कार्ड से रिलेटेड अपडेट आप यहां से देख सकते हैं। सबसे पहले टाइम और डेट आप चेक कीजिएगा। 8 जुलाई 2024 यानी कि कल रात के समय लगभग 9:11 पर जारी किया गया अपडेट है अपने ऑफिशियली ट्विटर अकाउंट पर मनोज मीणा के द्वारा। सूचना सहायक भर्ती में स्कोर कार्ड के संदर्भ में बोर्ड अध्यक्ष आलोक राज जी से बात हुई है। उनका कहना है स्कोर कार्ड अभी जारी नहीं किए जाएंगे, सभी साथी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करें। सॉफ्टवेयर की गाइडलाइन जो पहले रही थी उनसे मिलती जुलती रहेगी, बाकी जल्द ही गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। मनोज मीणा। तो अपडेट आपके सामने है। फाइनली सूचना सहायक भर्ती में स्कोर कार्ड के संदर्भ में आलोक राज जी का कहना है कि स्कोर कार्ड में अभी समय लगने वाला है, तो सभी सेलेक्टेड अभ्यर्थियों से निवेदन है कि अपनी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी को जारी रखें। गाइडलाइन की हम लोग बात करें तो टाइपिंग टेस्ट को लेकर जो पहले गाइडलाइन हुआ करती थी उनसे मिलती जुलती ही गाइडलाइन आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड देखने को मिलने वाली है, और टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड जो गाइडलाइन है वो आप लोगों को जल्द ही देखने को मिल जाएगी। तो अपनी तैयारी को जारी रखें। आपका स्कोर कार्ड आने में अभी समय लगने वाला है। आलोक राज जी से बात में ये निष्कर्ष देखने को मिला है। आगे जो भी अपडेट रहेगा उसकी जानकारी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल और हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से रेगुलर देते रहेंगे, तो सब्सक्राइब कर ले और जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।